अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक और न्यू वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि जो मेरे चैनल पे न्यू हैं काइंडली मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर दें ऑल पे, ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिल जाएँ। आज हम जिस बारे में बात करेंगे वो है पल्मोनॉल सिरप, जिसको बनाता है CCL। अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर मौजूद है क्लोरफिनामिन मिलेट जो है इसके अंदर 5 mg है। इसके अलावा टर्पिन हाइड्रेट 10 mg है, पोटेशियम बाइकार्बोनेट 0.1 mg है, अमोनियम क्लोराइड 25 mg है, मेंथोल इसके अंदर 1 mg है, अमोनियोफाइलिन इसके अंदर 32 mg है, पोटेशियम सल्फोनेट जो है वो 5 mg है, पोटेशियम साइट्रेट इसके अंदर 0.1 mg है। अगर हम इसके इस्तेमाल की बात करें तो ये एक कफ़ सिरप है जो कि इस्तेमाल होता है खांसी वगैरह के लिए। किसी भी किस्म की खांसी हो, बलगमी या खुश्क खांसी, उस सूरत में जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही अच्छा सिरप है, पल्मोनॉल के नाम से आता है, जो कि मार्केट से आपको बआसानी मिल जाता है। किसी को लंबे अरसे से जो है वो खांसी आती है, वो हटती नहीं है। इस शरबत का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत अच्छा है, मुफीद सिरप है। इसके अलावा सांस लेने में जिनको दिक्कत होती है खांसी की वजह से, उस सूरत में भी आप इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। अगर हम इसके इस्तेमाल की बात करें तो इसका एडल्ट डोज़ जो है वो आप दिन में 1 या 2 चम्मच जो है वो ले सकते हैं। इसके अलावा जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए आधा चाय वाला चम्मच दिन में 3 दफ़ा आप दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने इसका रेगुलर इस्तेमाल करना है तो अपने डॉक्टर के मशवरे से करें, उसके अलावा ना करें, ताकि आपको किसी भी किस्म का साइड इफ़ेक्ट देखने को बाद में ना मिले। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक लाजमी करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, ताकि आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। शुक्रिया।